दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ नेक बैंड के स्पीकर बंद हो जाते हैं, चाहे एक तरफ का हो चाहे दोनों हो। तो आप लोग इसको किस तरह से चेक करेंगे कि ये स्पीकर यहाँ से बंद हुआ है या फिर वायर ख़राब हुआ है या फिर कोई और प्रॉब्लम है। तो वीडियो बने रही कंटिन्यू। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब लीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचती रहे। तो सिंपली हमें सबसे पहले नेक बैंड को खोल लेना है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने नेक बैंड को खोल दिया है। ये सबसे फर्स्ट में आपको राइट साइड का मिल जाएगा जिसमें ये ईयरबड का कनेक्शन है। उसके ऊपर आपको लेफ़्ट साइड का कनेक्शन मिल जाएगा और उसी के ऊपर आपको बैटरी का कनेक्शन मिल जाएगा। तो सिंपली हम लोग कैसे चेक करेंगे इसका कनेक्शन कि ये स्पीकर सही है या वायर में प्रॉब्लम है या कोई अदर प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हमें मीटर को ऑन कर लेना है। ऑन करके आपको बजर मोड पे सेट करना है। जो बीप वाला होता है इस पर, ये आपको स्पीकर से साइन दिख रहा होगा, इस पर आपको सेट करना है जिस पे बीप बोलती हो। क्या ना, बहुत सारे लोगों को मीटर चलाना भी नहीं आता अभी, तो इस तरह से आपको चेक कर लेना है। ठीक है, ये बीप का साउंड आना चाहिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कोई सा भी एक ईयरबड आपको पकड़ लेना है, उसके दोनों प्रोब पे आपको इस तरह से मीटर का दोनों प्रोब रखना है। ये देखिए इस तरह से अगर बीप आ रहा है तो हमारा जो ये कनेक्शन बिल्कुल कंप्लीट है। जो स्पीकर है वो भी सही है और इसका जो वायर है वो भी सही है। अगर आपको इस तरह से बीप नहीं आए और इसमें यहाँ पे रीडिंग शो करे, मतलब बीप नहीं आ रही है और रीडिंग शो करती है केवल, तो आपको समझ जाना है कि या तो आपके ये जो स्पीकर है इसमें प्रॉब्लम है या फिर जो है इस वायर में प्रॉब्लम है। और अधिकतर 99% जो प्रॉब्लम रहती है वो वायर में प्रॉब्लम रहती है। ये बहुत कम चांस पे ख़राब होता है क्योंकि वायर इसलिए जल्दी ख़राब हो जाता है, यहाँ से मुड़ जाता है वायर, या फिर जो बहुत सारे नेक बैंड्स में क्या होता है कि यहाँ ऊपर जा कर के घूम करके फिर आता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि घूमने की वजह से वो खिंच जाता है वायर। तो खींचने से वायर टूटता है हमेशा, ध्यान रखना आपको। आप कोशिश यही करें कि वायर चेंज कर दें। वायर चेंज करने से हो गई है कि इसकी स्पीकर की जो क्वालिटी है, साउंड क्वालिटी, वो सेम बनी रहेगी। और अगर आप लोग इसका डायरेक्ट पूरा ईयरबड चेंज करेंगे, पूरा जो स्पीकर चेंज कर देंगे वायर के साथ में, तो इसकी जो आवाज़ है वो भी चेंज हो जाएगी। तो बेटर यही रहता है कि आप लोग इसका केवल वायर चेंज कर दें, जिससे क्या होगा कि आवाज़ इसकी यही बनी रहेगी और इसकी क्वालिटी भी चेंज नहीं होगी। तो सिंपली आपको इस तरह से बजर मोड पे सेट करने के बाद यहाँ से आपको, मतलब दोनों जो प्रोब है इसके दोनों वायर पे रखनी है और इसकी रीडिंग 50 से 60 के बीच में आपको मिल जाएगी। जिससे क्या होगा कि एक कंप्लीट होने का शाइन हमारे पास मिल जाएगा कि ये स्पीकर कंप्लीट है। अगर आपको यहाँ पर किसी प्रकार की कोई रीडिंग नहीं मिल रही है और ना ही जो है ये बीप कर रहा है, तो आपको समझ जाना वायर कहीं ना कहीं से कट चुका है। रीडिंग अगर ओनली आ रही है तो आपको क्या करना है कि ये वायर में मिस्टेक है, कहीं ना कहीं वायर आपको चेंज करना है। और अगर कुछ भी नहीं दिखा रहा है यहाँ पे ये रखने के बाद, तो इसमें वायर भी ख़राब हो सकता है, वायर कहीं से भी कटा हो सकता है और इसका स्पीकर भी डैमेज हो सकता है। तो इस कंडीशन में आप लोग क्या करिएगा कि इसका जो पूरा ये ईयरबड है पूरा आपको चेंज कर देना है। ठीक है, मेन बेसिकली ये प्रॉब्लम आती है अधिकतर जो ईयरबड की आती है। अब सेकंड होता ये है कि चार्जिंग लगाने के बाद चार्जिंग तो शो करता है, यहाँ से लाइट शो करती है। क्या होता है कि चार्जिंग इसकी बढ़ती नहीं है, चार्जिंग होता ही नहीं है और ये बैटरी के साथ ऑन नहीं हो पाता है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे बैटरी के पॉइंट्स दे रखे हैं, इनमें से बैटरी के पॉइंट्स को दोनों को आपको निकाल लेना है। यहाँ से निकालने के बाद जो गोल्डन कलर का आपको दिख रहा है, ये गोल्डन कलर के यहाँ पे आपको एक रखना है प्रोब, और दूसरा गोल्डन कलर का इस तरफ बैटरी के यहाँ पे होगा। इस वाले डब्बी के अंदर बैटरी आती है, बैटरी के अंदर सेम गोल्डन कलर का वायर होगा, उस पर आपको ये दूसरा प्रोब रखना है। तो यहाँ से अगर बीप मिलती है दोनों तरफ से, इधर आप लोग प्रोब रखेंगे और उधर रखेंगे, तो अगर आपको बीप मिलती है तो समझ जाना है कि वायर सही है। फिर दूसरा जो वायर हमने निकाला था उस पर इधर रख, फिर उधर आपको बैटरी के पॉइंट पर रखना है जो रेड वाला वायर होगा उस पर। तो बीप मिल जाती है दोनों तरफ तो हमारा कनेक्शन सही है। बैटरी में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, बैटरी आपको चेंज करनी है। अगर आपको बीप नहीं मिल रही है, रीडिंग शो कर रही है, तो आपको ये बैटरी के वायर चेंज करने पड़ेंगे, दोनों बैटरी के वायर चेंज करने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ से कहीं से भी डैमेज हो सकता है वायर। उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है कि ये बैटरी चार्ज नहीं होती है, केवल जो है लाइट शो करती है। तो सारा कनेक्शन और डायग्राम मैंने आपको बता दिया है कि किस तरह से आपको चेकिंग करना है। मिलते हैं कोई किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।